अस्सलामुअलैकुम। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पपी टाउन गेम के बारे में कि ये क्या गेम है, इसको खेलना किस तरह से है और ये आपको पाकिस्तान में विड्रॉल देती है या नहीं। क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसी गेम है जिसके अंदर हम पपीज़ को मर्ज करके पैसे कमा सकते हैं और उसका विड्रॉल करवा सकते हैं। आज हम आप लोगों को इसका रिव्यू देने वाले हैं, पाकिस्तानी रिव्यू, कि आपको पाकिस्तान में आपकी अर्निंग या आपका विड्रॉल देगी या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्या गेम है। बेसिकली दोस्तों ये एक मर्जिंग गेम है जिसके अंदर आपको पपीज दिए जाते हैं, छोटे छोटे कुत्ते दिए जाते हैं, कुत्तों वाली गेम है। इसके अंदर दोस्तों क्या होगा कि जब आप अकाउंट न्यू क्रिएट करेंगे तो आपको पपीज दिए जाएंगे और दोस्तों उन पपीज की एक वैल्यू होती है। जैसे कि जब आप न्यू अकाउंट क्रिएट करेंगे तो एक आपके सामने एक पपी होगा, उसकी जो वैल्यू होगी वो 1 नंबर की होगी। अब यहाँ पर दोस्तों आपने क्या करना होता है कि पपीज को नीचे आपको एक बटन दिया जाता है, उस पर क्लिक करते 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 आपने पपीज को बढ़ाना होता है। फिर 1 नंबर वाले पपी को दूसरे नंबर वाले पपी के साथ जोड़ना होता है तो 2 नंबर वाला पपी बन जाता है। फिर आपने 1 नंबर वाले के साथ जोड़कर 2 नंबर वाला बनाकर 2 नंबर वाले को 2 नंबर वाले के साथ जोड़ना होता है, 3 नंबर वाला पपी बन जाता है। इस तरह से दोस्तों जैसे जैसे आप पपीज को एक दूसरे के साथ मर्ज करते जाएंगे, पपीज की जो कीमत होती है वो बढ़ती जाएगी। इसलिए दोस्तों जब हर बार आप एक नया पपी ऐड करेंगे तो आपको एक कैश दिया जाता है या आपको कॉइंस दिए जाते हैं। वो जो कैश होता है वो ऊपर की तरफ ऐड होता रहता है। अब यहां पर दोस्तों जैसे आप 20 लेवल्स कंप्लीट करते हैं इस गेम के अंदर, आपकी अर्निंग स्टार्ट कर दी जाती है $1 के जरिए। उसके बाद दोस्तों जो भी आप नया पपी ऐड करते हैं, नया पपी क्रिएट करते हैं, जैसे कि आप 20 यानी कि पपीज आपने कर लिए, उसके बाद आपकी अर्निंग स्टार्ट होगी। फिर 20 पपीज के बाद जब 21 पपीज करते हैं तो उसके बाद आपकी अर्निंग होगी। फिर 21 से आप 22 पपीज करते हैं तो फिर आपकी अर्निंग होगी। इस तरह से हर न्यू पपी क्रिएट करने के बाद आपकी अर्निंग होगी और वो अर्निंग आपके अकाउंट में ऊपर की तरफ ऐड होती रहेगी। अब ये एक विड्रॉल है कि आप तो आसानी के साथ इसका पेपाल, सक्रियल, परफेक्ट मनी और दूसरे बहुत सारे गिफ्ट कार्ड में विड्रॉल करवा सकते हैं। लेकिन दूसरा इसका एक विड्रॉल है आईफोन 11 की सूरत में। दोस्तों आईफोन 11 आपको दिया जाता है। वहां पर क्या होता है कि जैसे जैसे यानी कि आपको जब आपका लेवल कंप्लीट होते हैं, आपको यहां पर अर्निंग तो होती है लेकिन उसके आपको पॉइंट्स भी दिए जाते हैं। वो पॉइंट्स दोस्तों जितने ज्यादा होंगे आपको उतने ज्यादा यानी कि वहां पर स्पिन के चांस दिए जाएंगे और जितने आप ज्यादा स्पिन करेंगे उतने आपके ज्यादा चांस होते हैं आईफोन 11 जीतने के। अब बात कर लेते हैं कि ये आपको पाकिस्तान में विड्रॉल देगी या नहीं। तो यहां पर दोस्तों उससे पहले मैं इसका एक छोटा सा फॉल्ट आपको बताना चाहता हूं। वो ये है कि दोस्तों जब मैंने इस एप्लीकेशन को या गेम को डाउनलोड किया अपने मोबाइल में और ओपन किया तो दोस्तों इसने मेरे से एक परमिशन मांगी थी डाउनलोड होते ही, वो थी मेरे कॉल्स की और कॉन्टैक्ट्स की परमिशन। अब यहां पर दोस्तों आपकी थोड़ी सी घंटी बजी होगी कि ये एप्लीकेशन यानी कि ये गेम किस चीज की परमिशन मांग रही है। कॉन्टैक्ट्स की आपसे ही मांगी होगी, आपको याद आ गया होगा ज़हन में। तो यहां पर दोस्तों हालांकि देखें मैंने इसके अबाउट सेक्शन में गया, मैंने इनके हेल्प सेक्शन में गया, इनके फैक्ट सेक्शन में गया, जहां पर सारी एप्लीकेशन बताती हैं कि हमने आपकी परमिशन ली है इस चीज के लिए, ये परमिशन लिया इस चीज के लिए। जैसे कि पबजी के हेल्प सेक्शन में जाओगे वहां पर लिखा होगा कि आप अपने दोस्तों से बात करने के लिए वॉइस की अब आपकी परमिशन लेते हैं। इसके अलावा हम आपके कैमरा की परमिशन लेते हैं। वो बताते हैं कि फ्री फायर में बताते हैं कि हमने एक दूसरे से बात करनी है तो आपकी वॉइस की या आपके कॉन्टैक्ट्स की परमिशन हम ले सकते हैं। इसके अलावा हम आपके जो यानी कि डाटा मीडिया की परमिशन लेंगे, क्योंकि आपकी जो पबजी की गेम है वो उसका जो डाटा है वो आपके मीडिया में सेव होगा, वो तो बताते हैं। लेकिन इसका जो अबाउट सेक्शन में उसमें इन्होंने ये नहीं बताया था कि हमने ये आपका डाटा क्यों लिया है। अगर बता देते तो अच्छी बात होता, लेकिन अब मुझे शक हो गया है कि ये हमारा डाटा लीक ना करे, हमारे कॉन्टैक्ट्स या हमारी जो कॉल डिटेल्स हैं वो लीक ना करें। चलो ये एक तरफ इसको रख लेते हैं, बात करते हैं इसके विड्रॉल की। यहां पर दोस्तों अगर आप प्ले स्टोर में जाकर इसकी रेटिंग चेक करेंगे, रेटिंग अच्छी है, लेकिन इसके रिव्यूज चेक करें। वहां पर पता क्या बताया गया कि वहां पर जब मैं अच्छी अर्निंग कर रहा था, मुझे लग रहा था कि मैं एक दिन के $10 कमा लूंगा, लेकिन जैसे मेरे $8.9 हुए उसके बाद मेरी अर्निंग जाम हो गई। मैं पूरे 2 हफ्ते तक इस गेम को खेलता रहा लेकिन मेरी अर्निंग नहीं बढ़ी। ये ऐसा आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, अर्निंग होगी भी, उसके बाद आप एक अच्छा रिव्यू दे आओगे कि बहुत अच्छी गेम है। जैसे ही आप यहां पर आपके $8 कंप्लीट हो गए उसके बाद आपको अर्निंग नहीं देगी, तो उसके बाद आपको ये याद नहीं रहेगा कि मैंने इसका रिव्यू दिया था और इसकी जो रिव्यू है, जो रेटिंग है वो बढ़ती रहेगी और ये एप्लीकेशन वायरल होती रहेगी। फेक एप्लीकेशन है, इस पर यकीन ना करें, फेक एप्लीकेशन है, बुलशिट एप्लीकेशन है, अनइंस्टॉल कर दें।